Hello friends, welcome to our channel Build or Tech। फ्रेंड्स, मैंने अपनी पिछली वीडियो में AMD APU बेस्ड बिल्ड बनाया था जो कि 22,000 का बजट पीसी था। तो आज हम अपना थोड़ा बजट बढ़ाने जा रहे हैं जो होगा 30,000 का बजट गेमिंग पीसी। तो इस पीसी में हम इंटेल का प्रोसेसर यूज़ करेंगे। इस बिल्ड की खास बात ये होगी कि इसमें यूज़ होने वाला ग्राफिक कार्ड जो होगा GTX 1050 ओवरक्लॉक्ड ग्राफिक कार्ड। एंड फ्रेंड्स, ये पीसी बिल्ड सभी गेम्स को आराम से 1080 पिक्सल पे मीडियम टू लो सेटिंग पे बहुत अच्छे फ्रेम रेट्स दे सकता है। तो अब आते हैं बिल्ड की तरफ। बिल्ड में सबसे पहले बात आती है CPU की। तो CPU हम लेंगे इंटेल का Pentium G4560। ये Kaby Lake सीरीज़ का प्रोसेसर है जो 7th जनरेशन है इंटेल की। इस प्रोसेसर में आपको मिलेंगे 2 कोर्स एंड 4 थ्रेड्स। जी हाँ फ्रेंड्स, इस प्रोसेसर में हाइपर थ्रेडिंग है। इस प्रोसेसर की क्लॉक फ्रीक्वेंसी है 3.5 GHz। इसमें आपको 3 MB का कैश मेमोरी भी मिलती है। ये CPU LGA 1151 बेस्ड है। ये प्रोसेसर आपको अमेजन पे 6,000 रुपीज़ का अवेलेबल है। फ्रेंड्स, आप सभी प्रोडक्ट्स के लिंक डिस्क्रिप्शन में ज़रूर देख लिया कीजिएगा, बिकॉज मैं वहाँ अमेजन के साथ साथ कुछ ऐसे लिंक्स भी देता हूँ जहाँ से आप इन प्रोडक्ट्स को और भी कम प्राइस में ले सकते हैं। तो अब CPU के बाद बात आती है मदरबोर्ड की। तो मदरबोर्ड हम लेंगे Gigabyte GAH 110MS2 एज CPU। ये मदरबोर्ड भी LGA 1151 सॉकेट बेस्ड है एंड इसमें आपको अपडेटेड बायोस मिल जाती है जो बहुत ही अच्छी बात है। इसमें आपको 4 SATA पोर्ट्स मिल जाते हैं, 4 USB 3.0 पोर्ट्स, एक PCI 3.0 पोर्ट। इस मदरबोर्ड में आप DDR4 रैम 32 GB तक लगा सकते हैं, 2400 MHz स्पीड तक वाली। ये मदरबोर्ड आपको अमेजन पे तो 4400 रुपये का मिल जाता है, लेकिन अगर आप इस मदरबोर्ड को theitdepot.com से लेते हैं तो आपको 41 रुपये में मिल जाता है, क्योंकि आजकल हम देखते हैं कि अमेजन पे प्राइस कुछ ज़्यादा ही फ्लक्चुएट कर रहे हैं। अब मदरबोर्ड के बाद हम आएंगे, जो हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट है वो है ग्राफिक कार्ड। ग्राफिक कार्ड हम लेने जा रहे हैं Zotac GTX 1050 ओवरक्लॉक 2 GB GDDR5 ग्राफिक कार्ड। ये ग्राफिक कार्ड काफ़ी पावरफुल है सभी गेम्स के लिए। अब पावरफुल का ये मतलब नहीं कि ये सभी गेम को 4K पे चला सकता है, लेकिन 30K के बजट में इससे अच्छा ग्राफिक कार्ड कोई ले ही नहीं सकता। इस ग्राफिक कार्ड पे आप खेल सकते हैं GTA 5 1080p में मीडियम टू हाई सेटिंग 50 से 60 फ्रेम रेंज पर। तो क्या आप विचर 3 भी खेल सकते हैं इसमें मीडियम सेटिंग पर 30 to 40 फ्रेम्स के बीच में। और CSGO जैसे गेम में तो ये आपको 1080p में हाई सेटिंग्स पे भी 80 to 90 फ्रेम्स दे देता है। एंड एक चीज़ और, आपको इस GPU में मिलेंगे एक VGA पोर्ट और एक HDMI पोर्ट, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। इसमें आप 2 मॉनिटर भी एक साथ कंबाइन कर सकते हैं। एक ग्राफिक कार्ड वैसे तो आपको अमेजन पे 10,000 का मिलता है, लेकिन सब लोग चाहते हैं कि कुछ ना कुछ तो बच जाए, तो इसलिए ये मैंने eBay और theitdepot पे देखा है। तो वहाँ इस ग्राफिक कार्ड की जो प्राइस थी वो 9,400 थी, और मैंने इन दोनों का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब GPU के बाद आते हैं रैम के लिए। तो रैम हमें ऐसी लेनी होगी जो DDR4 हो और उसकी स्पीड भी अच्छी हो। तो रैम मैं लूँगा किंगस्टन HyperX Fury DDR4 8 GB रैम स्टिक, जिसकी स्पीड है 2133 MHz, जैसा कि हमारा मदरबोर्ड सपोर्ट करता है। तो ये रैम काफ़ी फास्ट है एंड इस बजट बिल्ड में मिलना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। ये रैम आपको मिलेगी 5000 के अमेजन पर एंड 4800 की प्राइम AGBG पर। रैम के बाद हम लेंगे हमारा HDD। वो लेंगे हम आज तोशिबा की 1 TB 7200 RPM वाली हार्ड डिस्क। फ्रेंड्स, आप सोच रहे होंगे कि वेस्टर्न डिजिटल की क्यों नहीं। तो फ्रेंड्स, ब्रांड ज़्यादा मैटर नहीं करता, मेन है स्पीड जो है 7200 RPM, सेम एज वेस्टर्न डिजिटल। एंड तोशिबा भी काफ़ी अच्छा ब्रांड है, ये तो आप सभी जानते ही होंगे। तो हार्ड डिस्क आपको पेटीएम मॉल से 2800 रुपीज़ में मिल जाती है 20% कैशबैक के बाद। वैसे ही अमेजन पे 3500 की है। नेक्स्ट है PSU। तो PSU हम लेंगे सेम एज बिफोर iBall मैराथन 500 वाट पीक, जो काफ़ी एनर्जी एफिशिएंट है एंड हमारी बिल्ड के लिए भी काफ़ी अच्छा है। PSU आपको मिलता है 2000 रुपीज़ का अमेजन पे एंड 1800 रुपीज़ का लोकली मिल जाता है शॉप से, क्योंकि शॉप से मैंने पहले भी लिया है
और 1 साल से मैं यूज़ कर रहा हूँ, आज तक तो शायद कोई दिक्कत आई नहीं मुझे इसमें। लास्ट प्रोडक्ट है हमारा कैबिनेट। सो फ्रेंड्स, कैबिनेट इस बिल्ड में हम कोई चीप एंड बेस्ट ही यूज़ करेंगे, क्योंकि कैबिनेट का तो कोई रोल नहीं होता गेमिंग में, आप सभी भी जानते होंगे। तो इसलिए हम आज इस बिल्ड में कम प्राइस का ही कैबिनेट यूज़ करेंगे, क्योंकि हमारा बजट काफ़ी कम है। अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा हो तो आप सर्कल CC820 या एंटेक GX200 भी ले सकते हैं, जो कि 3000 के आसपास है। तो कैबिनेट हम इस बिल्ड के लिए लेंगे मरकरी ग्रैफ ब्लैक रेड ATX कैबिनेट। ये कैबिनेट काफ़ी अच्छा है एंड लुक वाइज भी काफ़ी बढ़िया है। वैसे तो ये कैबिनेट आता है विद 450 वॉट SMPS, तो आप चाहे तो SMPS भी ना लें, लेकिन मैं तो यही सजेस्ट करूँगा कि आप एक ब्रांडेड SMPS ज़रूर लें, क्योंकि गेमिंग में ब्रांडेड SMPS होना ज़रूरी है। अब आप सोच रहे होंगे कि उस 450 वॉट की SMPS का क्या करें जो कैबिनेट के साथ आएगा। तो सिंपली उसको निकाल कर बाहर रख लें, हो सकता है कि वो किसी और बिल्ड में आपके लिए काम आ जाए। तो ये कैबिनेट आपको मिल रहा है 1400 रुपीज़ का। इतने कम प्राइस में आपको इस कैबिनेट में एक USB 3.0 पोर्ट मिल रहा है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। इस कैबिनेट में आप 2 3.5 इंच इंटरनल हार्ड डिस्क लगा सकते हैं, 2 3.5 इंच एक्सटर्नल हार्ड डिस्क लगा सकते हैं और 4 5.25 इंचेस एक्सटर्नल हार्ड डिस्क लगा सकते हैं। तो आज का ये इंसेन गेमिंग बजट PC हुआ ख़त्म। तो आइए हम इसका बिल्ड का टोटल कर लेते हैं। प्रोसेसर था वो था 6000 रुपीज़, मदरबोर्ड था हमारा 4100 रुपीज़, ग्राफिक कार्ड था 9400 रुपीज़, रैम थी हमारी 4800 रुपीज़, हार्ड डिस्क थी हमारी 2800 रुपीज़, SMPS 1800 रुपीज़, कैबिनेट था 1400 रुपीज़। तो टोटल हमारा इस बिल्ड का हुआ 30,300 रुपीज़। फ्रेंड्स 300 रुपीज़ ज़्यादा हो गए हमारे बजट के हिसाब से, लेकिन फ्रेंड्स अगर आप ये सारे प्रोडक्ट्स लोकली लें तो 29 to 30,000 के अराउंड आराम से मिल जाएंगे। आपको हमारी आज की बिल्ड कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी तो वीडियो लाइक कीजिए एंड चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे मैं बाद में भी और अच्छी बिल्ड ला सकूं। तो फ्रेंड, आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ कि बिल्ड आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी नहीं लगी तो सिंपली डिसलाइक भी कर सकते हैं। कमेंट में बजट ज़रूर बताएं कि आपको किस बजट का गेमिंग PC बनवाना है। बाय फ्रेंड्स, जय हिंद।